दोस्तों आज है संडे और हर संडे को मैं आपके कुछ कमेंट्स का रिप्लाई देता हूं, तो आप भी इस प्रोग्राम में हिस्सा ले सकते हैं और पूछ सकते हैं अपना कोई यूनिक सवाल। किसी भी वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाकर अपना कमेंट लिखकर हमें भेज सकते हैं और हो सकता है ये आपका सवाल अगले संडे कमेंट बॉक्स में शामिल हो जाए। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं लीला सिंह और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल अलाइनमेंट गुरु। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं आज का संडे कमेंट बॉक्स। और आज का सबसे पहला कमेंट लिखने वाले हैं दीपक लहरिया और ये लिखते हैं, सर पीछे के दोनों टायर अंदर की तरफ से घिस रहे हैं क्यों? तो दोस्तों जब भी आप अपनी गाड़ी की व्हील अलाइनमेंट कराएं तो पीछे वाली जो व्हील अलाइनमेंट की रीडिंग आती है वो भी एक बार जरूर देखें। अगर वो आपकी रीडिंग ज़्यादा आउट है प्लस में या माइनस में तो उसको चेक करवाएं। और अगर आपकी गाड़ी में रियर एडजस्टमेंट नहीं है तो एक डेड एक्सल है तो वो चेक कराएं। हो सकता है वो कहीं से बेंड हो सकता है जिसकी वजह से जो रियर टो है वो ज़्यादा आउट हो जाती है, जिसकी वजह से पीछे से अंदर से टायर खा रही है। और अगला कमेंट लिखने वाले हैं अमन अजीज और ये लिखते हैं, सर टाटा इंडिका में राइट पुलिंग हो रही है तो क्या करें? कैम्बर एक्यूरेट मिलाए हैं सर फिर भी पुलिंग हो रही है। तो दोस्तों ज़्यादातर जो गाड़ियों में पुलिंग की समस्या पाई जाती है वो टायर की वजह से होती है। टायर की एक टेंडेंसी बन जाती है एक तरफ खींचने की, लेफ्ट या राइट। तो आप अपनी गाड़ी के टायरों को रोटेट करें, आगे के लेफ्ट राइट करें या पीछे के आगे पीछे करें और तब गाड़ी चलाकर देखें। जो छोटी गाड़ियों में कैस्टर कैम्बर की वजह से पुलिंग की समस्या बहुत कम पाई जाती है, ज़्यादातर टायर की वजह से ही गाड़ी पुलिंग करती है। और अगला कमेंट लिखने वाले हैं द इनसाइड वी वेयर और ये लिखते हैं, मैंने अपने टाटा टियागो की कैलिब्रेशन भी ठीक करा ली है तब भी कार लेफ्ट में बहुत ज़्यादा जा रही है। ना ही कोई एक्सीडेंट हुआ है, ना ही सस्पेंशन का काम, ना ही गाड़ी गड्ढे में कहीं गिरी है। 2017 डीजल मॉडल है, क्या प्रॉब्लम हो सकती है? तो देखिए, आप अपनी गाड़ी का कैलिब्रेशन आपने करा लिया है। आप अपनी गाड़ी का स्टीयरिंग EPS सिस्टम होता है, इलेक्ट्रॉनिक पावर स्टीयरिंग सिस्टम, उसको चेक कराएं। कहीं उसमें एक मॉड्यूल होता है उसकी प्रॉब्लम हो सकती है या कुछ और प्रॉब्लम हो सकती है। और इसके अलावा आप अपनी गाड़ी के टायर को रोटेट करके देखें, हो सकता है ये प्रॉब्लम आपकी टायर की वजह से भी हो सकती है। और अगला कमेंट लिखने वाले हैं सनबीम और ये लिखते हैं, सर मेरा हुंडई इओन कार का फ्रंट राइट टायर अंदर से क्यों घिस रहा है? तो देखिए दोस्तों, वैसे व्हील अलाइनमेंट की वजह से ही टायर घिसता है और इसके अलावा आपकी गाड़ी का कैम्बर भी आउट हो सकता है, यानी आपका कैम्बर जो है माइनस में हो सकता है राइट का, जिसकी वजह से अंदर से टायर घिस रहा है। वैसे आपकी जो व्हील अलाइनमेंट है आपकी गाड़ी की वो माइनस में आउट हो सकती है, यानी टो आउट हो सकती है, जिसकी वजह से अंदर से टायर खाती है। और अगला कमेंट लिखने वाले हैं विक्रम कुमार और ये लिखते हैं, ऑल्टो 2008 मॉडल है मेरी, जब हाईवे पर जाता हूँ तो हमिंग का आवाज़ आने लगती है, क्या करूँ? तो देखिए दोस्तों, अगर आपकी गाड़ी में हाई स्पीड में हमिंग की नॉइज़ आती है तो ये नॉइज़ दो तरह से होती है। या तो हमारी गाड़ी का कोई बेरिंग ख़राब है, बेरिंग में साउंड है, बेरिंग आवाज़ कर रहा है किसी व्हील का, उसकी वजह से हमें हमिंग नॉइज़ आएगी। या फिर हमारे जो टायर हैं वो अनइवन घिस गए हैं, टायर कहीं से घिसता है कहीं से नहीं घिसता है, ऊंचा नीचा घिस जाता है, जिससे उसमें एक तरह की साउंड क्रिएट हो जाती है, जिससे हमें हाई स्पीड में चलाने पर हमिंग साउंड आती है। और अगला कमेंट लिखने वाले हैं टेक्निकल राजगुरु और ये लिखते हैं, गुरुजी मुझे ऐसी लिस्ट मिल सकती है कि कौन सी कार में कैस्टर कैम्बर एडजस्ट हो सकता है? तो देखिए दोस्तों, ऐसी कोई लिस्ट नहीं होती है कि कौन सी गाड़ी में कैस्टर की एडजस्टमेंट है, कौन सी गाड़ी में कैम्बर की एडजस्टमेंट है।
ये मैकेनिक को खुद देखनी पड़ती है सस्पेंशन देखकर, और आप आसानी से इसका पता लगा सकते हैं। इसमें जो हमारे अलाइनमेंट में 3 तरह की सेटिंग होती है, कैस्टर, कैम्बर और टो। तो टो की एडजस्टमेंट तो आपकी जो स्टीयरिंग के बॉल जॉइंट है, टायरॉयड एंड है, उससे की जाती है, और जो कैम्बर की एडजस्टमेंट है लोअर आर्म बुश से होती है या फिर शॉकर के द्वारा होती है। तो आप ये सस्पेंशन देखकर गाड़ी का पता लगा सकते हैं कि इसमें कैस्टर, कैम्बर और टो की एडजस्टमेंट है कि नहीं। और अगला कमेंट लिखने वाले हैं रमन। ये लिखते हैं, सर जी अलाइनमेंट वाले एयरबैग वाली गाड़ी का स्टीयरिंग थोड़ा टेढ़ा हो तो नीचे से सीधा कर देते हैं, अगर ज़्यादा टेढ़ा होता है तो स्टीयरिंग सीधा करवाने के लिए इलेक्ट्रीशियन के पास भेज देते हैं। आप बताओ कि स्टीयरिंग सीधा अलाइनमेंट वालों को सीधा करके देना पड़ता है या उनको इलेक्ट्रीशियन के पास भेजें, क्योंकि एयरबैग वाली गाड़ी का स्टीयरिंग खोलने पर कोई दिक्कत आ जाए तो क्या करें। तो व्हील अलाइनमेंट में तो स्टीयरिंग थोड़ा बहुत अगर टेढ़ा होता है तो वो सीधा किया जा सकता है, बाकी नहीं तो मैकेनिक के द्वारा ही इसको सीधा करना पड़ता है। आप अगर अलाइनमेंट करते हैं, आप उसके बारे में जानकारी रखते हैं, एयरबैग वाला जो स्टीयरिंग है खोलकर सीधा करने के बारे में, तो आप कर सकते हैं, नहीं तो आप किसी अच्छे जानकार के पास भेज सकते हैं। तो दोस्तों ये कुछ कमेंट्स थे आज के जिनका मैंने ये रिप्लाई दिया। आपको वीडियो कैसी लगती है कमेंट करके बताएं, और अगर आपको पर्सनली कोई प्रॉब्लम आप हमसे शेयर करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको फ़ोन नंबर मिल जाएगा, वहाँ से आप कांटेक्ट करके केवल मंगलवार को कांटेक्ट कर सकते हैं और अपनी कोई समस्या हमसे शेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, अब दीजिए इजाज़त, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।